क्या होगा अगर पूरी दुनिया में जिंदा रहने के लिए आपको एक भी आवाज करने की इजाजत न हो। एक परिवार की जिंदगी बिल्कुल ऐसी ही बन चुकी थी। जब भी वो घर से बाहर निकलते पहले रास्ते पर रेत बिछा देते ताकि चलते वक्त जरा सी भी आवाज न। बच्चों के खिलौनों से भी बैटरी निकाल दी जाती क्योंकि हल्की सी आवाज भी उन खतरनाक राक्षसों को बुलाने के लिए काफी। उन राक्षसों की आंखें नहीं लेकिन उनके कान किसी रडार से कम नहीं और उनकी रफ्तार बिजली से भी तेज। अपने परिवार को बचाने के लिए आदमी ने पूरे घर के चारों तरफ निगरानी का इंतजाम कर रखा था। घर का हर काम बिना आवाज किए करना पड़ता था, यहाँ तक कि आपस में बात भी इशारों की भाषा में करनी पड़ती थी। लेकिन सबसे बड़ी मुसीबत थी उसकी गर्भवती पर, क्योंकि अगर बच्चे के जन्म के समय उसकी रोने की आवाज निकल गई तो पूरा परिवार मौत के मुंह में चला जाता। जैसे जैसे डिलीवरी का समय करीब आ रहा था, पति ने पहले से ही बच्चे के लिए एक साउंड प्रूफ बॉक्स बना लिया, लेकिन कुछ जरूरी लकड़ी लाने के लिए उसे अपनी जान जोखिम में डालकर जंगल जाना पड़ा। वापस लौटते वक्त उसकी मुलाकात एक अजीब बूढ़े आदमी से। जमीन पर उसकी पत्नी की लाश पड़ी जिसे उन राक्षसों ने मार डाला। शायद जीने की सारी उम्मीद खत्म हो चुकी थी, इसलिए बूढ़ा जोर से चिल्ला उठा। वो अपनी पत्नी के साथ ही मर जाना चाहता। आदमी किसी तरह पेड़ के पीछे छिपकर अपनी जान बचा